अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज हम लोग खेलने जा रहे हैं ग्रैनी चैप्टर 2। तो इस ग्रैनी चैप्टर 2 में हमें ग्रैनी के घर से एस्केप करना होता है। एक ग्रैनी होती है और एक ग्रैंडपा होता है। ग्रैंडपा के हाथ में हॉकी होती है, ग्रैनी के हाथ में बेसबॉल बैट। हमें इन दोनों के घर से एस्केप करना होता है। तो हम लोग ये गेम पहली दफ़ा खेल रहे हैं, तो सोचा प्रैक्टिस में खेलें। नेक्स्ट टाइम हम इजी नॉर्मल या हार्ड में खेलेंगे। अभी तो हम लोग पहली दफ़ा खेल रहे हैं। तो ये क्या है? अच्छा, यही पर तो हम बंद करके रख देते हैं। ये क्या है? खुलता है। आई नीड अ क्रोबार। अरे ये गेट क्यों खुला? हम तो पहले नहीं आए। ये क्या है? शायद ये बोट है जिससे हम एस्केप करते हैं। आई नीड कैसे भी आई नीड अ स्पार्क लाइट। चलो चलते हैं अभी ऊपर। ठीक है गाइस, देखते हैं क्या। सब जगह पर कुछ ना कुछ तो चाहिए। चलिए गाइस, हम ऊपर चलते हैं। कोई है तो नहीं, क्योंकि ग्रैनी को एक स्पाइडर हमने वहाँ रखा है, क्योंकि वो स्पाइडर बड़ा मारता है। ज़्यादातर तो अपने घर के अंदर ही घुसा रहता है, उससे भी आपको मिलाएगा। ओ ओ ओ ओ, एक मिनट। हेलीकॉप्टर कंट्रोल गाइस, अब मैं हेलीकॉप्टर कंट्रोल कर सकता हूँ। यानी मुझे की सलाहियत है हेलीकॉप्टर कंट्रोल करने की। ठीक है, वॉशरूम यहाँ पर तो कुछ भी नहीं होगा। तो गाइस, जिसमें बला की बात कर रहा था वो ये रही थी, ग्रैनी का स्पाइडर। तो इसके बीच में से हम जा सकते हैं। डे 2 शायद से अब हमारा स्टार्ट होगा। कितने दिन होते हैं हमारे पास? शायद से 5 दिन होते हैं। डे 2 हेलीकॉप्टर मैनुअल भी है हमारे पास। यानी अब हमें इससे बचना है। इसमें क्या करना खाली क्या है? ओह, ग्लास फ्यूज। पता नहीं है इसकी यूज कहाँ है, लेकिन ये सारे वो सेव और ये पर इसके ऊपर है इसका ऑप्शन क्यों है? सिलेंडर गाइस, सीक्रेट फिश। अच्छा, आई नीड अ वेपन। अब मैं वेपन की किधर चलाऊं? अब मुझे वेपन की ढूंढनी होगी शॉटगन के लिए। चलो गाइस, इसको लेकर ऊपर चल जाओ। ये ग्रैनी आंटी, ये ग्रैनी की पिक्चर है। इसको गिरा सकते हैं, गिरा सकते हैं। कुछ भी नहीं। सिक्योरिटी की गन लगती कहाँ है ये भी मुझे नहीं मालूम, क्योंकि पहली दफ़ा खेल रहे हैं। गैसोलीन का कैन, शायद से ये तो नीचे बोर्ड में यूज़ होने वाला है। ये मीट, ये शायद स्पाइडर को डालना होगा। खाली खाली ठीक है, खुलता नहीं खुलेगा। खुल गया गाइस, खुल गया। हेलीकॉप्टर की की भी मिल गई। वाह गाइस, आज तो लगता है किस्मत अच्छी है। ये कौन सी जगह गया? एक और पिक्चर, एक ही पिक्चर, एक तो स्पाइडर के पास जिसको निकालना है उसको बहुत मुश्किल लग रहा है। ये कैमरा हमें शायद अंदर कोई नजर आता है। इसको टैंक की तरह खोलते हैं। सिक्योरिटी की तो यही है, उठाते हैं।
तो कूल भाई साहब। बोट का स्टीयरिंग भी ले लूँगा। बोट इसके ऊपर तो नहीं लगा। स्पार्क लगा ऊपर अच्छी जगह है। नहीं ऐसा नहीं लगा तो क्रोबार इसका यूज शायद नीचे होने वाला है। बोट स्केप के लिए शायद से सिर्फ स्पार्क प्लग चाहिए। बोट की पूरी मिल गई। इसके नीचे फंस क्या शॉर्टकट मारा। चलो इससे पहले जाने से पहले स्पार्क प्लग गाइस बोट स्केप हो। सिर्फ एक हमें हेड व्हील चाहिए जो वो नीचे है ना उसका सामने का दरवाजा खोले। डक टेप ये काम बने वाली मुझे इसको अंदाजा नहीं। इसको लेते आ रहा नहीं इसको बाद में चलो शुरू में चल। हैंड व्हील निकल गया गाइस। सब कुछ तो हो गया। कुछ भी नहीं खाली। ये सीक्रेट चाहिए वही जगह। रेज इसका क्या यूज है? हाँ मैंने वीडियो देखी थी इसका यूज होता है। ये क्या है? लगता है कीड़ा मारने वाली है। स्टन गन लेकिन वो तो मुझे नहीं मिल रहा है। वो तो शॉटगन थी। स्टन गन करते हैं ऊपर चलो क्यों जाया करो कि हमें चलो गाइस जल्दी ऊपर चलते हैं। ये गिर जाती है। कटिंग प्लायर्स जब ये कटिंग प्लायर मैं कहाँ से ढूंढूं? मुझे पहले ही सामान नहीं मिल रहा। सामान की गाय बहुत सारी किल्लत है। होना तो नहीं चाहिए था। एक मिनट हाँ क्रोबार नीचे कैसे लगता था? चलो चलते हैं। चलो भागो यहाँ पर लगता था शायद से। हाँ से ये कहाँ पे लगती है? ऊपर बंगल पर लगती है शायद से इस रूम में। ओ भाई जान कटिंग प्लायर। चलो अभी चलते कटिंग प्लायर से तारे खोलते। तो मैं किधर आ गया? ऊपर चलो जल्दी चलो मीट का पीस। कटिंग प्लायर्स का यूज किधर होगा? इधर क्या होगा? वो इधर नीचे डोर आता है वो तो नहीं खुल जाता। एक मिनट इसको ऊपर लेके चलते हैं। ऊपर भी एक जगह है स्प्लेंडर में शायद से। ग्रैनी का जो बेटा है ना चलते हैं इसको इसका तो कोई काम है अगर वो भी
चलो चलो नीचे चले आए। अब हमें चाहिए स्टंप। शॉर्टकट ना शॉर्टकट भी था गाइस, लेकिन मुझे मारना नहीं। ओह आपने देखा होगा ये गेट खुल चुका, बिजली खत्म हो गई, ग्रीन हो गई रेड से। चलो अब हम चलते हैं। चलो चलो ऊपर चलो, ऊपर चलो, जल्दी जल्दी चलो। कहीं जरूरत है लेकिन इसकी पता नहीं क्या जरूरत है। चलो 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 चल पड़े। इधर इधर अच्छा निशाना मार दो। वो सामने बॉक्स में शायद कुछ पड़ा है। वो गाइस का सिस्टम रह गया यहाँ पे। चलो चलते हैं। इसका क्या है गाइस, मैं डर ही गया था। ठीक है डोर हैंडल तो हमें ज़रूरत नहीं क्योंकि हम लोग मज़ा आ गया। इसको लेके चलते हैं नीचे। ये तो ग्रेनेड है, शायद इससे हम उस डॉगी को मार सकें। डॉगी नहीं सॉरी, ग्रैनी का स्पाइडर। मारे ना डाले। पिक्चर का भी ये किधर भी पड़ा है। वो आया आया है स्पाइडर, आओ ना। और है और है नहीं है। आजा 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 तेरे मेरे पास मरी है। दुख तो लगा इसको मार डालेंगे। चकना पड़ा रुके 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 पैडलॉक। अब सिर्फ हमारा एक ही चीज़ रह गई है। नहीं शायद से बहुत इसके पूरा हो गया। ये क्या है? चलो चलते। एक मिनट ये पैडलॉक की है। अच्छा ये पैडलॉक की का काम और तो कहीं यूज़ नहीं है। इतना नीचे भी था यूज़ उसका। फास्ट बोर्ड से एस्केप करेंगे गाइस। बोर्ड से एस्केप होने वाला। एक मिनट ये भी इसी से खुलेगा। अभी शायद से इलेक्ट्रिसिटी ऑन करनी है। वो गेट खुल गया गाइस सामने वाला। इसका मतलब अभी हम एस्केप कर सकते हैं। अभी बोर्ड की हमारे पास क्या क्या चीज़ें हैं सब नीचे लानी पड़ेंगी। इसको तो ड्रॉप करो। अब जो है ऊपर से नीचे लाओ कुछ नहीं। एक हमें बोर्ड की स्टीयरिंग चाहिए। गैसोलीन कैन किधर है? इधर तो डॉक टेप है। चलो यहाँ से तो बोर्ड स्टीयरिंग उठाएं। और एक बोर्ड की भी है। स्पार्क लगे पड़ा है। वेयर इज गैसोलीन? शायद से वो किचन में होगा। नहीं शायद से वो किचन में होगा। चलो पहले ये तो लेके आते हैं।
ये लगेगा भी सही है नहीं? मुझे तो लग रहा है कि नहीं लगेगा। चलो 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 जल्दी जल्दी चलो गाइस, अजान हो रही है तो ज़रा आराम से बोलते हैं। अजान का एहतराम होना चाहिए हमारे अंदर। गाइस अब मैं जाता हूँ जल्दी से यार। वेपन की मुझे अभी तक नहीं मिली। मुझे थोड़े से मज़े लेने थे वेपन से, लेकिन चलो ओनली फॉर नेक्स्ट टाइम। वेयर इज गैसोलीन? यहीं पर था ना वो? आवाज़ मिल रहा है। नहीं जा सकते। एस्केप होने वाला है, मुझे जल्दी से एस्केप करना है। कितना स्लो बढ़ रहा है यार। बोर्ड की भी परी पड़ी हुई है। पहले एक काम करते हैं, सबके नीचे जल्दी जल्दी चलो चलो। शायद से इसके बनाना है। गाइस एस्केप हो गया, बस होने वाला है। एक की चाहिए। कितनी पुरानी बोट है, इसके पहले भी होगा हमारा। चलो चलो ठीक है। अच्छा तो पायलट की है, कुछ अंदाज़ा हो रहा है गाइस इस गेम में। नेक्स्ट टाइम इजी में खेलें। वो भी ग्रैनी ग्रैंडपा को शायद से मैंने बोर्ड के ऊपर सीधे नहीं खाया। फास्टेस्ट एस्केप हो रहा है शायद से 20 कितने मिनट हो गए मुझे खेलने में समझ नहीं। शायद 20 मिनट। ओ एस्केप हो गया गाइस, एस्केप हो गया गाइस। ये वही मॉन्स्टर है जिसने हमें वहाँ पे खाया था। दी एंड। सो गाइस आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट करें, तो नेक्स्ट वीडियो बताइएगा कौन सी गेम की खेलें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। प्लीज़ सब्सक्राइब।